रमजान की सबसे बड़ी तैयारी क्या है कि अपने दिलों को साफ कर लो पहले से। तो जिस दिल में नफरत हो, बुग़्ज़ हो, किसी के लिए गुस्सा हो, किसी के लिए क्या क्या जज्बे हों, दिल साफ करना। हमारे घरों में रोजाना झाड़ू होता है, यहाँ मदरसे में रोजाना सफाई होती कि नहीं होती? क्योंकि दुनिया की असल गंदगी है, तो झाड़ू हाथ से नहीं छूट सकता। हरम शरीफ में देखा कैसे चारों तरफ खुद्दाम फिर रहे होते हैं बुरश लेकर। तो दिल पे गुबार ऐसे आता है जैसे सहन में गुबार आता है।